हेलो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप लोगों के सपोर्ट से मेरे चैनल पे 500 सब्सक्राइबर पूरे हो गए हैं। उसके लिए थैंक यू सो मच। ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। आज मेरे खाने में छोले भटूरे, सलाद, लस्सी, भुजिया। चलिए खाना शुरू करते हैं। मेरे घर के आस पड़ोस से काफ़ी आवाज़ें आती हैं, उसके लिए सॉरी।
अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को फुल वॉच करें। मुझे सपोर्ट करने के लिए बहुत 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 थैंक यू।